हाय दोस्तों, आज बताएंगे जो हमारी जो वनपुल की वॉशिंग मशीन आई है आज हमारी दुकान पर। तो कस्टमर की शिकायत थी कि ये चल नहीं रही है, एक भी इसकी जो ना स्पिन चल रही ना वॉश। और हमने खोल के चेक किया तो इसमें प्रॉब्लम देखी है कि जो हमारी वायरिंग होती है इसमें वो वायरिंग ख़त्म कर दी है चूहों ने। देखो इसका जो टाइमर है, ये टाइमर में से सारी वायरिंग है वो ख़त्म कर दी है। तो इधर जो देखो नीचे जो वायरिंग मोटर में से तार जाते हैं वो भी काट दिए हैं। जो पानी वाली वेंट होती है हमारी वो भी कट कर दी है। अब इसकी वायरिंग दूसरी करेंगे और कैसे करते हैं वो चीज़ जानेंगे। पूरी वीडियो में बने रहें, वीडियो अच्छी लगे।